जय श्री राम दोस्तों, वेदात्मा चैनल पर हम आपके लिए संपूर्ण रामायण पाठ लेकर आए हैं। प्रतिदिन प्रातः 8:30 बजे से 9 बजे तक लाइव रामचरितमानस का संपूर्ण पाठ किया जाएगा। आप सभी भक्तजन इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दें ताकि नियमित रूप से आप रामायण पाठ सुन सकें। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। वीरों में श्रेष्ठ बजरंग बली की जय। सियावर रामचंद्र की जय। तेहि अवसर शोभा अमिता, को कवि बरन पार। जगदाधर कृपालु प्रभु, किन्हे चरित अपार। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। उस समय की अपार शोभा का वर्णन करके कौन कवि पार पा सकता है। जगत के आधार कृपालु प्रभु ने अपार चरित्र किया। जुग सहस्त्र जय विप्रवर, सुंदर परम प्रवीण। जानहि श्रुति कर मति सकला, रही मख संग अधीन। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। 2000 श्रेष्ठ और चतुर ब्राह्मण जो वेद मत को भली भांति जानते थे, उस यज्ञ के अधीन निर्मित नियुक्त किए गए। मकर मास ऋतु शिशिर सुहाई, मखमंडल बैठे रघुराई। तब बोले गुरु बचन सुहाए, आनहु बाजी जो वेद बताए। माघ की सुंदर शिशिर ऋतु में श्री रघुनाथ जी यज्ञशाला में बैठे। तब गुरु जी बोले, जैसे वेद में कहा है वैसा घोड़ा लाओ। लक्ष्मण सुनि गुरु बचन आनंदे, बार बार पद पंकज बंदे। है साला सागर सादर चली आए, विविध विभूषण ते पहिराए। लक्ष्मण जी गुरु के ऐसे वचन सुनकर के प्रसन्न हुए। वे बार बार उनके चरण कमलों की वंदना करके आदर सहित घुड़साल में आए और उस घोड़े को अनेकों भांति आभूषण पहनाए। श्वेत वर्ण सुंदर श्रुतिकारे, रवि है लज्जित मनोज संवारे। जिन जड़ाऊ नहीं जाई बखाना, रवि रथ चढ़ी आवत जग जाना। माथे मोर पंख मनि लागे, सोय नभ नयन देखी अनुरागे। उस घोड़े का श्वेत वर्ण था, कान काले थे, जो सूर्यदेव के घोड़ों को भी लज्जित करता था, मानो कामदेव ने अपने हाथों से ही बनाया हो। उसके ऊपर जड़ाऊ जीन रखी थी, ऐसा ज्ञात होता था मानो सूर्यदेव ही चले आ रहे हों। माथे पर मोरपंख और मणि लगी थी, मानो आकाश में तारे खिल रहे हों। षष्ठी सहस 10 वीर बरा, रमानुज रणधीर। मध्य ताहि आने हो तहाँ, जहाँ राम रघुवीर। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। उसके संग 8,000 श्रेष्ठ वीरों को लिए लक्ष्मण जी उसे वहाँ ले आए जहाँ रघुनाथ जी थे। पूजऊँ प्रभु है जग जय हेतु, जस कछु कहाँ गादि कुल केतु। दिन विविध विधि दान अनेका, लिखा पत्र सोई कर अभिषेका। प्रभु ने विश्व विजय की निर्मित घोड़े का पूजन किया और जो कुछ विश्वामित्र जी ने कहा वही किया। अनेक भांति से बहुत सा दान दिया। वह उनका अभिषेक करके एक पत्र लिखा। एक वीर कौशलपुर माही, अरिदल दमन सुरेश सकाही। जेहि बल होय गहो सोई बाजी, दंड देहु बन जाहु की भाजी। कौशलपुर में एक वीर शत्रु दल का नाश करने वाला है, जिससे इंद्र भी डरते हैं। जिसमें बल हो वह घोड़े को पकड़ बांधे, नहीं तो दंड दे अथवा अपने प्राण लेकर के वन को भाग जाए।
लिखि बांध्यो है शीस सवारी, यह सुन चरित्र आव मुनि चारी। भार्गो आदि सकल मुनि संगा, आए जह रघुवंश पतंगा। ऐसा लिखकर के घोड़े के सिर पर उसे संभाल करके बांध दिया गया। यह सुनकर के बहुत से मुनि वहाँ पर आए। भृगु आदि सब मुनि वहाँ आए जहाँ रघुकुल के सूर्य श्री राम जी थे। कथा सकल लवनासुर केरी, मुनि ने त्रास जिन दिहि घनेरी। सुनि मुनि बचन नयन जल छाए, बहुरी राम निज त्रोण मंगाए। तब मुनियों ने लवणासुर की सब कथा कही, जिसने मुनियों को भारी दुख था। मुनियों के ऐसे वचन सुनकर के श्री राम जी के नेत्रों में जल भर आया। फिर उन्होंने अपना तरकस मंगवाया। दिन है रिपुसूदन नहीं सोव, बान अमोघ कराल। मंत्र मोरि पढ़ता ही हति, जीतहु सकल भुआल। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। एक कराल और अमोघ बाण निकाल करके शत्रुघ्न जी को दिया और कहा, मेरा मंत्र पढ़ करके इसको मार करके सब राजाओं को जीतो। बहुरी विभीषण राम बुलाए, सादर आए माथ तिनु नाये। लवनासुर के चरित अपारा, पूछे दिन मणि वंश उदारा। फिर श्री राम जी ने विभीषण जी को बुलाया। उन्होंने आकर के सदा प्रणाम किया। तब रघुवंश मणि श्री राम जी ने लवणासुर के अपार चरित्र पूछे। कर जुग जोरि निशाचर नाहा, सत्य कहो अब सुनु अवगाहा। भागिनी विमात्र नाथ सो मेरी, कुंभी निशीत ही नाम बहोरी। विभीषण जी ने कहा, हाथ जोड़ करके कहा, हे प्रभु सुनिए, मैं सत्य कहता हूँ। मेरी एक सौतेली बहन थी जिसका नाम कुंभनिशी था। मधु दानो कह रावण दिनहि, बहु विनती करि तब तेहि लीनहि। तनय तासु लवनासुर भयहु, शिव सेवा सादर जहि कियहु। अगम तासु तप शंकर जाना, दीन सूल सुन कृपा निधाना। उसे रावण ने मधु दानों को दिया था। उसने बहुत विनय से उसे लिया। उसी का पुत्र लवणासुर हुआ है, जिसने सादर शिव जी की सेवा की है। हे कृपा निधान, उसका कठिन तप जान करके शिव जी ने उसे एक त्रिशूल दिया। तेहि बल प्रभु सो नहीं गनई, अमरत दनुज नर नाग। जीति सकल निज बस किए, पथ सबहि के लाग। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। प्रभु वह इसी के बल से देवता मनुष्य नाग किसी को नहीं गिनता, सबको जीत करके बस में कर लिया और सबके पीछे पड़ा रहता है। तासु चरित्र सुनि मन मसुकाने, रिपुहंत बल दे सन्माने। सैन संग चतुरंग बनाई, लिए साथ दो तनय सुहाई। उसका हाल सुनकर के श्री रघुनाथ जी मन में हंसे और शत्रुघ्न जी को अपना बल दे करके सम्मान किया। उन्होंने सेना और दोनों पुत्रों को साथ लिया। सुनि प्रभु वचन निशान अपारा, 3 सहस्र हने एक ही बारा। धस कै वसुधा कुंजर गाजे, 10 सहस्र रथ रवि रथ लाजे। प्रभु के वचन सुनते ही 3000 नगाड़े एक साथ बजे। हाथियों के गरजने से पृथ्वी धंसने लगी। 10,000 रथ सूर्य को लज्जित करते हैं। पुरयो शंख चले दल साजी, अमित प्रकाश दुदुम्भी बाजी। चंबु चपल अति सुभट जुझारा, घेरो नगर वीर बरियारा। शंख बाजते हुए सेना सज करके चली। आकाश में अनेक दुदुम्भियाँ बजी। जुझारू वीर योद्धाओं की चपल सेना से लवणासुर का नगर घेर लिया। विपुल निशान हने तेहि काला, सुनिनि चरपति गर्भ विशाला। सुभट प्रचारत गरजत आवा, देखि कटक निज अति सुख पावा। उस समय अनेक नगाड़े बजे, जिससे सुनकर के लवणासुर को बड़ा अभिमान हुआ।
वह योद्धाओं को ललकारता हुआ आया और अपनी सेना को देकर के बड़ा प्रसन्न हुआ। मारु शब्द सुनहि भट गाहि, विपुल बाजने दुहु दिशि बाजहि। निज प्रभु जय कहि जोरी जानी, हर्षित भीरे भट हठ मन ठानी। मारु का शब्द सुनकर के वीर प्रसन्न होने लगे। दोनों ओर अनेकों बाजे बजने लगे। अपने अपने स्वामी की जय जयकार बोल करके और अपनी अपनी जोड़ी जान करके हट ठान करके योद्धा प्रसन्नता से भिड़ गए, एक दूसरे से लड़ने लगे। विचलत अनिबिलोक निजा, लौनासुर बरिबंड। संग तनय मातंग भटा, दूसर केतु अखंड। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। बरबंड लौड़ासुर अपनी सेना को विचलित होते देख अपने दोनों पुत्रों मातंग और केतु को लेकर के आगे बढ़ा। प्रभु सुत श्रेष्ठ सुबाहु विशाला, भीरयो मातंग ही जनु दुई काला। यपु केतु अरु केतु प्रचारी, लरहि सुखेन न मानहि हारी। शत्रुघ्न जी के बड़े पुत्र महान बलशाली सुबाहु मातंग के साथ भिड़ गए, मानो दो काल हो। यप केतु भी केतु की ललकार सुनकर सुखपूर्वक भिड़ गए। दोनों लड़ते हैं परंतु हार नहीं मानते हैं। यप केतु करि कोपय पारा, हति रिपु केतु खंड महि डारा। वहाँ सुबाहु मातंग ही मारी, कर पद काटि औनहि मह डारी। युप केतु ने क्रोधपूर्वक केतु को मार करके पृथ्वी पर गिरा दिया। उधर सुबाहु ने मातंग को मार करके उसके हाथ पैर काट करके पृथ्वी पर डाल दिया। करि छल प्रगट से विविध बरु था, अस्त्र शस्त्र गहि सब सुरयु था। धरु धरु मारु मारु सुर करहि, लरहि न भट विस्मय है रहहि। लौड़ासुर ने माया करके अनेक देवताओं के झुंड पैदा कर दिए, जो हाथ में अस्त्र शस्त्र लिए हुए थे और पकड़ो पकड़ो मारो मारो कह रहे थे। यह माया देख करके शत्रुघ्न के योद्धा विस्मित होकर के लड़ते नहीं थे। रिपुसूदन प्रभु विशिख संहारी, जो रेहु धनुष सुमिर त्रिपुरारी। जिमितम अचर तरणि गागो सोई, समर अमर नहीं दिखे कोई। शत्रुघ्न जी ने प्रभु श्री राम जी का बाण शिव जी को स्मरण करके संभाल करके धनुष पर चढ़ाया। तब जैसे सूर्य अपने पास गए अंधकार का नाश कर देता है, वैसे ही कोई देवता रण में नहीं दिखा। सुर समाज कतहु नहीं देखा, चलहु सुबाहु काल जनु भेसा। खल संभारु गहु शूल बिचारी, अस कहीं गदा कोप उर मारी। देवताओं के झुंड कहीं नहीं देकर के सुबाहु काल के समान वेग से चले। सन्मुख जाकर के लौड़ासुर से बोले, रे दुष्ट, अपना त्रिशूल संभाल करके ले। ऐसा कह बड़े क्रोध से उसके हृदय में गदा मारी। सही न सक्यो सो तेज अपारा, मूर्छित औनि पर्यो विकरारा। कैटभ नाम वीर बलवाना, मूर्छित लौड़ासुर मन जाना। तब खिसिया करके शूल ले धावा। युपकेतु तब खिसियान शूल ले धावा, युपकेतु के सन्मुख आवा। वह राक्षस उस अपार तेज को न सह सका और व्याकुल होकर के मूर्छित होकर के पृथ्वी पर गिर पड़ा। कट्टम्य नाम का एक बलवान दैत्य ने उस लवणासुर को मन में मूर्छित जाना, तो वह दैत्य खिसिया करके त्रिशूल लेकर के दौड़ा और युपकेतु के सामने आया। मारिस हृदय संभारी, गिरे जपत करुणा अयना। मूर्छित होत पुकारी, रामचंद्र जिन मन तिलका। और युपकेतु के हृदय में टक्कर के मारा। वे करुणा सागर को जपते हुए गिर पड़े। मूर्छित होते समय वे पुकारे कि हे रघुकुल में श्रेष्ठ राम जी। मूर्छित बंधु सुबाहु बिलोकी, भय ऋषि अमित रहत नहीं रोकी।
कठिन बान कई क्रोध अपारा, छाड़हु तिन कोटि एक बारा। सुबाहु ने भाई को मूर्छित देखा तो उन्हें अत्यंत क्रोध हुआ। वे रोकने से भी न रुके और उन्होंने क्रोधित हो 3 करोड़ कराल बाण छोड़े। ताहि विकल करि अनुज समीपा, आतुर आयो रघुकुल दीपा। लागे बान तासु जनु माहि, परयो अवनीति तल सुधि कुछ नाही। उस राक्षस को व्याकुल करके रघुकुल मणि सुबाहु शीघ्र ही भाई के निकट आए। यूपकेतु के शरीर में बाण लगे थे, उन्हें कुछ होश न था और वे अचेत हुए पृथ्वी पर गिर पड़े थे। ऐची सांस तनु बाहर किन्हा, राम नाम बर औषधि दिन्हा। उठी सुठी अंग मनुज के संगा, लिन बिहसी धनुबान निसंगा। सुबाहु ने श्वास को शरीर से खींच करके बाहर कर दिया और राम नाम की श्रेष्ठ औषधि उन्हें दी। उसे सुनते ही वे भाई के साथ उठे और उसका अंग सुंदर हो गया। तब यूपकेतु ने हंस करके धनुष बाण लिया। जागयो निश्चर देखी लराई, चलयो कुमक ले संग निज अभाई। सुरबैरी तेह काल सकाई, हार समय मधु सुन खगराई। केटभ राक्षस मूर्छा से जागा तो उसने युद्ध होते देखा। तब वह अपने भाई जाम्यक से सहायता लेने आया। हे गरुण सुनो, उस देव शत्रु से काल भी डरता था, वह भी युद्ध में हार गया। नायहु माथ आनि कर जोरी, तात समर रुचि पुजि मोरी। रावण रिपु लघु भ्राता जानू, तने तासु बलशील निधानु। उसने आकर के मस्तक नवाया और कहा कि हे तात, आज युद्ध में मेरी इच्छा पूर्ण हुई है। रावण के शत्रु श्री राम जी के छोटे भाई शत्रुघ्न जी के पुत्र बल और शील के निधान हैं। कोटिन सुर समर हम मारे, बालक निपत निखिरहि हारे। रिपुबल सुन हृदय कलापु, पठयसि मोहि जान निज आपु। रवि तन्या गहि सेना डारो, तने समेत अनुज रिपु मारो। करोड़ों योद्धा हमने युद्ध में मारे हैं, परंतु राजपुत्रों को देख करके हम हृदय में हार गए। स्वामी ने बैरी का बल सुन हृदय में दुख मान करके हमें भेजा। लवणासुर बोला, मैं सब सेना को यमुना में डुबो दूंगा और पुत्रों सहित भाई के शत्रु को मारूंगा। भीरे समर सरोस अति, फिरे सामने क्रूर। लागे लोहा लेन हठा, समर वीर बलपूर। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। योद्धा रण में क्रोधित होकर के भिड़ गए और कायर भी चुरा करके भागे, जी चुरा करके भागे। लोहा बजने लगा। रण में बलि और योद्धा हट करके रह गए। साजी बाज गज बाहिनी, गहि गहि हने निशान। माया समर सकोप अति, लवनासुर बलवान। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। घोड़े हाथी की सेना सजा करके वह नगाड़े बजाता हुआ क्रोधित हो लवणासुर रण में आया। सुमिर औदपति चरण जुगा, छाड़हु तीव्र नराच। परयो धरनी तल खिन है, व्याकुल निपट निपिशास। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। शत्रुघ्न जी ने राम जी के चरणों का स्मरण कर कराल बाण छोड़ा, जिसके लगते ही वह कट करके पृथ्वी पर व्याकुल होकर के गिर पड़ा। तासु मरण सुनि जब सूर्यु था, चढ़ी विमान नभ देव बरु था। बाजहि दुदम्भी बरसी फूला, आजुनाथ बीते सब सूला। निशाचर का मरना दे करके सब देवता आकाश में विमानों पर चढ़ करके आए और दुदम्भी बजा करके फूल बरसा करके बोले, हे नाथ, आज सब दुख दूर हो गया। तह जुग नगर रचे अतिरूरे, राखे तने जुगल बल पूरे।
मथुरा नाम जगत जस जाना, दूसर विदित जो वेद बखाना। शत्रुघ्न जी ने 2 सुंदर नगर रच करके दोनों पुत्रों को वहीं का राज दे दिया। मथुरा नगर का नाम और जस संसार जानता है, और दूसरे विदित नगर की महिमा वेदों में गाई गई है। ज्येष्ठ तनय बल बुद्धि विशाला, नाम सुबाहु विदित महिपाला। राख्यो जमुना तट बल भूरी, विदित नगर पश्चिम बहु दूरी। बल बुद्धि में महान बड़े पुत्र सुबाहु को जमुना के किनारे मथुरा का राजा बनाया, और दूसरे पुत्र युमकेतु को विदित नगर का राजा बनाया, जो पश्चिम में बहुत दूर था। चिरंजीव कहीं हने निशाना, दक्षिण अस चला जब जाना। सचिव तने राखे सुत संगा, उतरे सब दल जमुन तरंगा। पुत्रों को आशीर्वाद देकर के नगाड़ा बजाता हुआ शत्रुघ्न जी ने जब घोड़े को दक्षिण दिशा को चलता हुआ जाना, तो मंत्री के पुत्रों को अपने कुमारों के निकट रख करके सब सेना साथ ले जमुना जी के जल में उतरे। रवि तन्या पद बांध के चली सेन है संग, हर से सुर बरसी सुमना। निरखिसेन चतुरंग, सियावर रामचंद्र की जय। पवन पुत्र हनुमान की जय। जमुना जी के चरणों की वंदना करके सब सेना घोड़े के साथ चली। देवता चतुरंगड़ी सेना को देख करके प्रसन्न हो पुष्पों की वर्षा करने लगे। वाल्मीकि थलबाज समेता, कानन सघन मनीष निकेता। सियसुत जुगल वीर बर बंडा, भुज बल विपुल दिनेश प्रचंडा। सब सेना घोड़े सहित वहाँ पहुँची जहाँ सघन वन में वाल्मीकि जी का आश्रम था। वहाँ सीता जी के दोनों बलवान पुत्र रहते थे, जिनकी भुजाओं का प्रताप सूर्य के समान प्रचंड था। वीर बलि है देखब आई, बांधो बाँची सुपुत्र बनाई। सुर सहस्त्र सहायक साथा, आई गए जहाँ रघुकुल नाथा। उन बलवानों ने आकर के उन घोड़े को देखा और पत्र को पढ़ करके घोड़े को बांध लिया। 1000 सहायक वीर उस स्थान पर गए जहाँ दोनों राजकुमार बैठे थे। तरुबर बांधो बाज बिलो की, बालक जान सकल रिस रोकी। देव तुरत घर जाऊं सहाय, धन्य मात पितु जिन तुम जाए। मांगहु भीख समर चढ़ी भाई, छत्री कुलहि कलंक लगाई। घोड़े को पेड़ के तले बांधा दे करके बालक जान करके सब ने क्रोध रोक लिया। वे बोले कि हे बालको, तुम घोड़े को हमें दे करके घर जाओ। तुम्हारे माता पिता धन्य हैं जिन्होंने तुम्हें पैदा किया है। वे बोले हे भाई, युद्ध में जा कर के क्षत्रिय कुल में कलंक लगा करके भीख मांगते हो। जनि क्षत्रिय कुलहि कलंक, लगहु समर सुर सुहावने। बलहीन तुरंग प्रवीण, छाड़हु न तू जाऊं गुरु तुम आपने। सुनि बचन कठिन कठोर, बालक जानि भट धावत भय। सरतानि एकहि बान लौ, हंसी हने जनु तर जर किए। क्षत्रिय कुल में कलंक न लगाओ, वीर योद्धा में ही शोभा पाते हैं, वीर युद्ध में ही शोभा पाते हैं। यदि तुम बलहीन हो तो घोड़े को छोड़ दो और अपने घर लौट जाओ। ऐसे तीव्र वचन सुनकर के योद्धा उन्हें बालक समझ करके जान करके दौड़ पड़े। तब लौ ने एक बाण छोड़ करके उन सब के शरीर जर्जर कर दिया। सुनि मुनि बाल मराल देहूँ, अश्वनीज कोपित जी। पूजित मही तत्काल करही, जन्म निज सफल प्रभु। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। तब शत्रुघ्न जी बोले कि हे हंस के समान मुनि बाल को, अपना क्रोध त्याग करके घोड़ा लौटा दो तो प्रभु तुम्हारी पूजा करके जन्म सफल करेंगे। कौन नाम निपके पुर बासु,
फिरहूँ विपिन निज सेन प्रकाशु। छाड़हूँ बाज हेतु के ही ताता, लिखो पत्र बांध्यो यह गाता। यह सुनकर के उन दोनों ने कहा कि हे राजन, आपका नाम क्या है, किस नगर में रहते हो, अपनी सेना को लिए जंगल में क्यों फिरते हो? हे तात, आपने घोड़ा क्यों छोड़ा है और इस पत्र में क्या लिखा है? नहीं तब तनु बल पौरुष भाई, छाड़हु पत्र बाज गृह जाई। सुनि रिपुहन कटु गिरा लजाने, गहूँ अस्त्र अस कहीं मुस्काने। हे भाई, यदि आपके शरीर में बल नहीं है तो इस पत्र और घोड़े को छोड़ करके घर जाओ। ऐसे कटु वचन सुनकर के शत्रुघ्न जी लज्जित हो गए और अस्त्र पकड़ो ऐसा कह करके मुस्कुराए। हम ही प्रचारत नृप बल भारी, डरपति सिंह बजाए तारी। अस कहीं धनुष बाण कर लिन्ने, पुनि बर चरण बिनय चित दिन्ने। मार्यो रथ सारथी तुरंगा, कोटिन बाण हने सब अंगा। लौ बोले, बलवान राजा हमें ललकार रहे हैं, क्या ताली बजाने से सिंह डर सकता है? ऐसा कहकर के हाथ में धनुष बाण लेकर के मुनि के चरणों का ध्यान किया। फिर रथ सारथी तथा घोड़े मार डाले और सब अंगों में करोड़ों बाण मारे। एक ही एक प्रचार करी, हने सकल रन सूर। आए सब रघुबीर पह, कायर करनी कूर। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। दोनों कुमारों ने एक एक सूर को रण में ललकार करके मार डाला। जो कूर करने वाले कायर थे वे सब भाग करके श्री राम जी के पास आए। पूछेऊँ सकल भानुकुल नाथा, रिपु के सकल कहे गुण गाथा। लक्ष्मण संग जाऊँ सब भाई, मुनि बालक बांध्यो बरियाई। सबसे रघुनाथ जी ने पूछा तो उन्होंने शत्रु के गुणों की सारी कथा कह सुनाई। वे बोले, तुम सब लक्ष्मण जी के साथ जाओ और मुनि बालकों को बांध करके लेकर के आओ। मारहु जनि आनहु पुर माही, रिपुसुत बधउ उचित फल नाही। चली शेष संग सैन अपारा, आए तुरत समर जह भारा। उन्हें मारना मत, नगर में ले आना, क्योंकि ऋषि पुत्रों को मारना उचित नहीं होता। लक्ष्मण जी के साथ अपार सेना चली और शीघ्र उस स्थान पर आए जहाँ भारी युद्ध हुआ था। ले घर जीव जाहि मुनि बालक, दिन कर वंश देव द्विज पालक। आखिन ओट होय तुम ताता, आवत क्रोध बढ़त मम गाता। लक्ष्मण जी बोले कि हे मुनि बालको, अपने प्राण लेकर के घर जाओ। सूर्यवंश देवता और ब्राह्मणों का रक्षक है। तुम आँखों की ओट में हो जाओ, क्योंकि मेरे शरीर से क्रोध बढ़ता जा रहा है। सुनि लक्ष्मण के बचन बरा, बिहसे बालक वीर। अनुज बिलोकत जायहूँ, सुनहु महारन धीर। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। लक्ष्मण जी के उत्तम वचन सुनकर के दोनों वीर बालक हंसे और कहने लगे कि हे रणधीर, आप अपने भाई की दशा देखते ही लौट जाइए। निज सहाय सठ आनि बुलाई, केवल तोहि न हते भलाई। सुनु कुश कठिन बान संधाना, कापी पहुमी शेष अकुलाना। लक्ष्मण जी ने कहा कि रे मूर्ख, अपने सहायकों को बुला ला, केवल तुझे मारने से कुछ भलाई नहीं है। ऐसे वचन सुन कुश ने बड़ा कठिन बाण ताना, जिससे पृथ्वी कांपने लगी और शेष जी घबरा गए। काटहि बिसिख बिसिख सुनु जाई, कौतुक करें विविध खगराई। मल्ल युद्ध दो भिरे प्रचारी, लरहि सुखेन न मानहि हारी। हे गरुण जी, बाणों को बाण काटते हैं और अनेक कौतुक होते हैं।
दोनों वीर युद्ध करते हैं और प्रसन्नता से लड़ते हैं, हार नहीं मानते हैं। मुष्टि एक वज्र सम मारी, विकल लसन मन मानहि हारी। सुमिर कौशल्याधीश खरारी, मरयो बाण विकल लौ डारी। तब लौ ने वज्र के समान एक घूसा लक्ष्मण जी को मारा। उन्होंने व्याकुल हो मन में हार मान ली। फिर लक्ष्मण जी ने श्री राम जी का स्मरण करके बाण से सबको व्याकुल करके गिरा दिया। सुमिर सिया मन चरण सुहाए, गत मूर्छा लव आतुर आए। शक्रजेत्र अरिजे सर मारे, जे सब बाल काटि महि डारे। सीता जी और मुनि के चरणों का स्मरण कर लव मूर्छा से जाकर के जल्दी दौड़े। जिन बाणों ने मेघनाद आदि शत्रुओं को मारा था, उन सबको बालकों ने काट करके पृथ्वी पर गिरा दिया। रामानुज विस्मय विकल, देखि सकल अराति। सिया त्यागी उर शोक बढ़ा, प्राण देहु के ही भांति। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। लक्ष्मण जी बलवान शत्रु को देख करके बड़े व्याकुल और विस्मित हुए। हृदय में सीता जी के त्याग का बड़ा शोक है। वे सोचते हैं कि किस भांति से प्राण त्यागूं। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। सब देवता आश्रम गए, शंभु गए कैलाश। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। जय श्री सीताराम जी हरि, जय श्री सीताराम जी हरि। जय श्री सीताराम जी हरि, जय श्री सीताराम जी हरि। जय श्री सीताराम जी हरि, जय श्री सीताराम जी हरि। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। वीरों में श्रेष्ठ बजरंग बली की जय। श्री राम प्रभु की जय, श्री सीता जी की जय, श्री लक्ष्मण जी की जय, श्री भरत जी शत्रुघ्न जी की जय। महादेव जी माता पार्वती की जय। वाल्मीकि जी तुलसीदास जी की जय। श्री रामायण जी की जय। सियावर रामचंद्र की जय। पीरों में श्रेष्ठ बजरंग बली की जय।